आज की इस वीडियो में बात करेंगे कार्यपालक सहायक मधेपुरा डिस्ट्रिक्ट में जिन जिन लोगों ने जो एग्ज़ाम दिए हैं 28/10/2018 को उनका रिजल्ट अभी आ गया है। तो फिर आप लोग कैसे चेक कर पाइएगा। ये जो पीडीएफ है इस पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में जाइए, इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए और आप लोग भी देखिए। यहाँ पे देख पाइएगा सीरियल नंबर, फिर आपका रनिंग सीरियल नंबर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन आई और एप्लीकेंट नेम, आप लोग का नेम, और यहाँ पे फादर्स नेम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, कैटेगरी, उसके बाद फिजिकल हैंडीकैप यहाँ पे यस या नो, और आपका जो मार्क्स ऑबिनेट मार्क्स है यहाँ पे बनेंगे, ठीक है। आप लोग अपना अपना मिला लीजिएगा। टोटल जो दोस्तों यहाँ पे 1600 यहाँ पे देख पाएंगे, टोटल 1645 स्टूडेंट को यहाँ पे पास कराया गया है। और अगर मान के चलिए आपका जो यहाँ पे लिस्ट में नाम आ जाता है, आप लोग देख लीजिए, अगर आ गया तो आप लोग का जो टाइपिंग टेस्ट कब होने वाला है मैं आप लोग को यहाँ पे बता दूँ। आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं क्रमांक संख्या 1 से 550 तक के अभ्यर्थियों की दिनांक 31/10/2018 को एग्ज़ाम होगा टाइपिंग का। और यहाँ पे 551 से 1100 तक का अभ्यर्थियों को जो दोस्तों 1/11/2018 को एग्ज़ाम होगा। और यहाँ पे क्रमांक संख्या 1101 से लेके 1645 तक का दोस्तों जो है 2/11/2018 का जो कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट DRCC जिला निबंध परामर्श केंद्र मधुपुरा 10 बजे पूर्वाह्न से आयोजित की जाएगी। और यहाँ पे जो बता जा रहा है इस वाले कॉलम पे, यहाँ पे बता जा रहा है 9 बजे आप लोग को जाना है DRCC, जो आप लोग का एग्ज़ाम सेंटर होगा इस जगह। और इस वाले कॉलम पे बता रहे दोस्तों आप लोग का दोस्तों समय पे आप लोग जाए, समय से एग्ज़ाम पे बैठे। अगर नहीं बैठेंगे समय पे तो दोबारा आपका जो है मौका नहीं दिया जाएगा। और यहाँ पे बता जा रहा है कि इस वाले कॉलम पे पेन ड्राइव, हार्ड डिस्क, मेमोरी कार्ड, ब्लूटूथ एवं अन्य इलेक्ट्रॉनिक सामान कोई भी नहीं ले जाए, नहीं तो आपके ऊपर जो है कानूनी कार्रवाई की जाएगी। और इस वाले कॉलम पे बता रहे दोस्तों अभ्यर्थी है जो अपने साथ प्रवेश पत्र और पहचान पत्र और एक कलम के साथ जाएंगे और कुछ नहीं ले जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि लास्ट वाले के यहाँ पे जो ऑप्शन है, यहाँ पे कोई भी अभ्यर्थी अपने बदले दूसरे किसी को व्यक्ति को टाइपिंग टेस्ट बैठने की प्रयास नहीं करेंगे। आपके बदले किसी को जो है दोस्तों जो एग्ज़ाम देने नहीं बैठाया दिया जाएगा। और कंप्यूटर जो टेस्ट होगा दोस्तों वो 10 मिनट का होगा। बस इतना सी जानकारी देना था आप लोग को। ये जानकारी आप लोग को कैसा लगा लाइक करके ज़रूर बताइएगा, और आपके मन में कोई सवाल तो कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों बहुत जल्द मिलते हैं और एक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।